अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हो? ठीक हो? सब खैर खैरियत से है? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। जी दोस्तों, तो मैं अभी भी काम से आया हूँ। तो आज मेरा छोटा भाई भी घर है। आपको चूज़े भी दिखाएंगे और कबूतर भी खोल के दिखाएंगे कि हमारे पास कौन कौन से कबूतर हैं, और उनके बच्चे भी दिखाएंगे कि माशाल्लाह कितने बड़े हो गए हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। मैं आपको सबसे पहले चूज़े दिखाता हूँ, उसके बाद फिर कबूतर दिखाएंगे। जी दोस्तों, तो ये मेरी छोटी भांजी है। अभी हम ये खोलने लगे हैं, तो आपको दिखाते हैं चूज़े। खोलो सामने, इसको उठाओ ज़रा ऊपर। ये देखें जी, माशाल्लाह से बाहर आ गए सारे। कितने थे चूज़े हमारे सामने? कितने थे? 13 थे। गिनो ज़रा कितने हैं ये, गिनो ज़रा कितने हैं ये। 11 है। कितने हैं? 11 क्यों हैं? ये तो ज़्यादा थे हमारे पास, तो 13 चूज़े थे, आप 11 बता रही हो। देखो ज़रा, उठाओ उसको ऊपर। ओहो, ये क्या, ये 2 चूज़े हमारे मार गए हैं। ओए होए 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 होए। दोस्तों, तुम्हारे 2 चूज़े ये किस तरह मार गए? सुबह तो ये बिल्कुल ठीक थे। ओहो दोस्तों, ये देखें, ये हमारे 2 चूज़े मार गए हैं जी। इतने प्यारे चूजे थे। इतने प्यारे चूजे। सुबह तो ये ठीक थे। ये सुबह बीमार हुए थे। ओहो दोस्तों, ये मुर्गी है, इस वजह से इसने चूज़े, ये देखें, ये पाँव मारती है ना, जिसकी वजह से चूज़े मार जाते हैं। ये देखें। चलें अभी अब ऊपर जाते हैं, आपको दूसरे दिखाते हैं। हम अब इनका क्या करें? इनको बस अभी पीछे ले जाते हैं, थोड़ी सी मिट्टी खोदते हैं और उसके ऊपर मिट्टी डाल देते हैं। चलो आ जाओ। जी दोस्तों, तो ये हम इधर से थोड़ी सी ये मिट्टी साइड पे करते हैं और इसके ऊपर फिर हम मिट्टी डाल देंगे। तो कुछ सख्त है, क्या पड़ा हुआ है इधर? कुछ ईंट होगी। चलो खैर है, बस इधर रख दो। टॉमी को भी दफनाया था। इधर रख दो। दोनों दोनों को रख दो। तो इसके ऊपर ये मिट्टी डाल देते हैं। तो दोस्तों, ये आज हमें बहुत दुख हुआ, हमारे 2 चूज़े मर गए हैं। सुबह तो ठीक थे। ये जो हमारी मुर्गी है, ये थोड़ी मस्ती करती है, ये पाँव मारती है, जिसकी वजह से तो ये हमने इसके ऊपर मिट्टी डाल दी है जी। चलें अभी चलते हैं छत की तरफ और आपको बाकी चूज़े दिखाते हैं। ये हमारे पड़ोसी हैं, शायद अंकल, उनके चूज़े हैं ये, उन्होंने भी रखे हुए हैं। जी दोस्तों, तो ये कीड़े इसमें बने हुए हैं, ये भी ऊपर लेके जा रहे हैं। जो हमारे दूसरे चूज़े हैं उनको देंगे। आप देखिएगा कि वो कढ़ाई देख के कैसे भाग के आते हैं। ये देखें आप, ये देखें, ये देखें, ये कैसे मेरे पीछे भागते भागते आएंगे। आप देखें अभी, ये देखें, ये देखें कैसे मेरे साथ साथ भाग रहे हैं। इनको पता है कि अभी खुराक मिलने वाली है। ये देखें आप, ये देखें कैसे टूट के पड़ गए हैं ये। इनको साइड पे करो सामिया, इनके साइड पे करो। इसमें से कौन सा सारों से प्यारा कौन सा लगता है आपको? ये मुझे बताओ ज़रा। वो वाला, कौन से वाला? ये रेड वाला, ये वाला आपको प्यारा लगता है? और ये तो एक ये। अच्छा, और एक ये वाला प्यारा लगता है। वाह जी वाह। ये देखिए जी, हमारे चूज़े भी माशाल्लाह से बड़े हो गए हैं जी। तो यार, तो अभी हम इनको थोड़े से कीड़े डालते हैं। वो करंडी ले के आओ सामने उधर से ज़रा। इधर ले के आओ ज़रा, मुझे दिखाओ। ये आप मोबाइल पकड़ो। तो ये जी हम इनको डालने लगे हैं। ये आप देखें, ये कीड़े हमारे तैयार हुए हैं। ये अभी हम इनको डालेंगे। जी दोस्तों,
ये सामने साइड पर रख दो, इन मुर्गियों को साइड पे करते हैं ताकि ये बच्चे आराम से खा लें। उनको खाने नहीं देते हैं। ये देखिए छत के ऊपर चिड़े हुए मुर्गे हमारे जी, ये देखें। वो बोला हमारी ये चूज़ी बीमार हुई थी, इसका पोटा बंद हुआ था, तो फिर हमने इनको दवाई दी है, तो आज ये माशाल्लाह से ठीक है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि अगर चूज़े का पोटा बंद हो जाए, मुर्गी का पोटा बंद हो जाए, तो उनको क्या देना चाहिए कि उनका पोटा जो है वो खुल जाता है। तो ये हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे। जी दोस्तों, तो ये थी हमारी आज की वीडियो। कैसी लगी आज की वीडियो? अगर आप लोगों को अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।